तो गाइस, आपका खबरी रिपोर्टर हर्षित आज आपको देने वाला है एक न्यूज़। तो वो न्यूज़ है, मैं छोटी छोटी न्यूज़ को ही बड़ी बड़ी न्यूज़ में आके बताता हूँ। तो आज की न्यूज़ ये है कि गंगानगर में हुई है बारिश। अभी तो धीरे हो गई, पहले तेज थी। अभी बिजली गड़क रही है। अभी सिलेंडर वाले आए हैं। तो खबरी रिपोर्टर हर्षित के साथ जुड़े रहे। ये आपका हर्षित लास्ट सीन के साथ कट करता है ये वीडियो। थैंक यू फॉर सीइंग दिस वीडियो। लाइक एंड सब्सक्राइब। मिलती रहेगी आपको न्यूज़ ही न्यूज़।